وبعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون بہت قریب آ چکا ہے لوگوں کے لیے ان کا حساب جبکہ وہ بھاری غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں یہ قرآن کریم کی 17ویں پارے کی پہلی آیت ہے سورۃ انبیاء کی پہلی آیت ہے میرے آپ کے پروردگار پالنہار خالق و مالک نے موت و حیات کو پیدا کرنے والے نے فرمایا ہے کہ لوگوں کا حساب بہت قریب آ چکا ہے ایک ہے قریب یقرب جس کا معنی ہے قریب ہونا اور یہاں ہے اقتراب قاف را اور با اس پر دو حروف کا اضافہ ہے شروع میں حمزہ اور قاف کے بعد قاف تو حروف کے اضافے میں معنی میں بھی اضافہ ہوتا ہے اس لیے ترجمہ کیا ہے بہت قریب آ چکا ہے لوگوں کے لیے ان کا حساب تو اب اگر آپ غور کریں تو اولاً تو ہمارے رب نے کہہ دیا اعتبار کرنے کے لیے یقین کرنے کے لیے مان لینے کے لیے دل میں جگہ دینے کے لیے یہی کافی ہے کہ ہمارے رب نے پیدا کرنے والے نے یہ کہہ دیا ہے کہ تمہارا حساب تمہارے بہت قریب آ چکا ہے اور دوسرا غور کریں تو حساب بالکل قریب ہے جو چیز آنے والی ہوتی ہے وہ قریب ہی ہوتی ہے اب عشاء کی نماز ہو گئی تو اب فجر کی نماز یقینی طور پر تو آنی تو وہ قریب ہی ہے دور نہیں ہے اور اسی طرح سے اگر غور کریں تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ حساب و کتاب صرف مرنے کے بعد ہی ہوگا اس دنیا کی زندگی میں بھی حساب و کتاب کا سلسلہ چل رہا ہے جیسے سورۃ کاف میں دو باغ والے آدمی تھے ان میں سے ایک دنیا پرست تھا کفر شرک میں مبتلا اپنی دولت پر اترانے والا اور کہنے والا ما اظن ان تبید هذه ابدا وما اظن الساعه قائما ولئن رجعت الى ربي کہنے لگا کہ میں نہیں گمان کرتا کہ میرا یہ باغ میرے یہ باغات جو ہیں کبھی تباہ ہوں اور نہ ہی میں یہ گمان کرتا ہوں کہ قیامت بھی کہیں آنے والی ہے وَلَئِن رُجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا اگر اپنے رب کے پاس میں چلا بھی گیا تو وہاں پلٹ کر جانے کی اس سے بھی اچھی جگہ مجھے مل جائے گی تو اس کے ساتھی نے اس کو نصیحت کی کہ ایسا نہ کرو ایسا نہ کرو میرا رب اگر چاہے تو تمہارے باغوں کو برباد کر دے وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِنَ السَّمَاءِ فَتُصْبِحَ سَعِيدًا زَرَقًا وہ تمہارے ان باغوں پر آسمان سے حسبان بھیج دے حسبان کیا ہے تو ماشاءاللہ ہمارے یہاں علماء کرام تشریف لائے ہیں آپ لوگوں کی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ کرنا مشق اور بھاری علم رکھنے والے علماء کرام آپ کے پاس موجود ہیں
वो इस बात की गवाही देंगे, हुस्बानन हासिबा यहसिबु हसबन व हिसाबन व हुस्बानन। वो जो हिसाब और हुस्बान है ये एक ही लफ्ज़ और एक ही माना रखने वाले हैं, एक ही मादा से हैं। तो तुम्हारे बाल पर आसमान से हुस्बान को हिसाब को भेज दे, फिर ये फिसलती हुई जमीन और मैदान बन जाए। तो ऐसे ही हुआ, उसके इस इतराने की वजह से अल्लाह ताला ने इसी दुनिया में उस पर हिसाब फेंक दिया और उसको तबाह बर्बाद करते रह गए। तो क्या ये हिसाब नहीं है? ये इसी दुनिया में हिसाबों किताब का सिलसिला चल रहा है। तो अल्लाह ताला ने इसको हिसाब कहा है, इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नास हिसाबुहुम, लोगों का हिसाब उनके बहुत करीब आ चुका है। ये देख लें आप, 2005 को जो जलजला आया, लोग गलत कार्यों में मसरूफ थे, दुनिया की रंग रलियों में और भूल भरियों में मसरूफ थे, दिल लगाए हुए और अपने आप को उलझाए हुए थे। आसमान से उनके हिसाब का फैसला हो गया और अल्लाह ताला ने जमीन को थोड़ा सा झटका दिया है, तो बस आनन फानन हर चीज वहां की तह वाला हो गया है। तो मेरे भाइयों, इस तरह से ये हिसाबों किताब का सिलसिला जो है ये चल रहा है। कब्र के चौखटे खाली हैं, इन्हें मत भूलो, न जाने कब कौन सी तस्वीर सजा दी जाए, कब्र सबका इंतजार कर रही है। जो ही दिन गुजर रहे हैं, एक पर एक दिन गुजर रहा है, मौत का वक्त करीब आ रहा है। और मौत क्या है? मौत क़यामत है। मौत जो है वो क़यामत है, जिसकी मौत आ गई उस पर क़यामत आ गई। इसकी क्या दलील है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग आते, सही बुखारी जो हदीस की सबसे बड़ी और शानदार और मुअत्तबर तरीन किताब है, उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आपके पास कई लोग आते और आकर आपसे पूछते कि क़यामत कब है, तो आप उनमें से किसी छोटे से बच्चे की तरफ इशारा करके फरमाते अगर ये बच्चा जिंदा रहा तो ये बुढ़ापे की उम्र को नहीं पहुंचेगा, इसके बुढ़ापे की उम्र को पहुंचने तक तुम्हारे ऊपर तुम्हारी क़यामत कायम हो चुकी होगी। ये बच्चा, ये बच्चे बैठे हुए हैं, ये बच्चे बूढ़े नहीं होंगे। आप गौर कर लें, जरा गौर फिक्र और सोच में डूब कर जरा गौर करें कि ये जो छोटे बच्चे हैं, जब ये 50 साल के, 60 साल के, 65 साल के होंगे, तो मैं उस वक्त कहाँ होगा? आप जो इस वक्त 45, 50, 60 साल की उम्र तक हैं, आप उस वक्त तक कहाँ होंगे? यहाँ ही होंगे या नहीं होंगे? कोई है, कोई है जो आगे बढ़ जाए? उस वक्त हमारा नाम फौज सुल्तान में होगा। हमारा बेटा को बात करेगा तो वो कहेगा अबू मरहूम ने ये कहा था। कोई दोस्त बात करेगा तो कहेगा हमारे फलाने दोस्त मरहूम ने ये कहा था। हमारे बेटों के बेटे बात कहेंगे तो वो कहेंगे हमारे दादा मरहूम जो 5 साल पहले फौत हो गए थे उन्होंने ये कहा। तो मेरे भैया ये वक्त आने वाला है और हम में से हर एक ने अपना अपना हिसाब देना है। हिसाब का वक्त बहुत करीब है, वो हिसाब जो है मौत से पहले ही शुरू हो जाता है। कई का इला तवफ्फतुहुम अल-मलाइका यद्रिबून वुजूहहुम वअदबारहुम। अल्लाह के नाफरमान जब मौत की आगोश में चलने लगते हैं तो उस वक्त फरिश्ते उनके चेहरों पर और उनकी पुश्तों पर मार रहे होते हैं, पिटाई कर रहे होते हैं।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैयत को कफन देकर उसको उठाकर ले जा रहे होते हैं कब्र की तरफ, तो अगर तो वो अच्छी मैयत है, अगर तो वो अच्छी मैयत है तो वो कह रही होती है कद्दिमूनी कद्दिमूनी, मुझे आगे लेके जाओ मुझे आगे लेके जाओ। और अगर वो साले नहीं है, वो अच्छी मैयत नहीं है, वो दुनिया की जिंदगी अपनी मर्जी से गुजारने वाली है, वो दुनिया की जिंदगी से धोखा खा जाने वाला है, भवन हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये जो धोखे का सामान है दुनिया की जिंदगी, जो इससे धोखा खा गया और इस दुनिया की रौनकों के साथ उलझ कर इसी के ख्याल में खो गया और इसी पर उसकी मौत वाकई हो गई, तो वो चारपाई पर पड़ा होता है और वहां वो बिलख रहा होता है और वो कह रहा होता है आए मेरे लिए हलाकत, मुझे कहां लेके जा रहे हो, मुझे कहां लेके जा रहे हो। तो फिर क्या हिसाबों किताब का वक्त करीब नहीं है? ये दुनिया में ये सिलसिला ज्यादा चल रहा है और मौत जो है वो बिल्कुल दूर नहीं है, मौत बिल्कुल दूर नहीं है। और मौत के आसार शुरू होते हैं तो ये हिसाबों किताब का चुकाना जो है ये शुरू हो जाता है। तो इसलिए भाई दुनिया की जिंदगी से धोखा न खाना ये धोखे का सवाल है। अल्लाह ताला ने बड़े बहुत से मकाम पर कुरान मजीद में ये बात कही है। धोखे का मतलब क्या होता है? आदमी को उसके किसी असल मकसद से, किसी अहम चीज से, किसी अहम इरादे से, किसी अहम काम से गाफिल करके किसी और चीज में उठा देना। इसकी मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ। हमारे एक दोस्त है, वो दो दोस्त गाड़ी पर बैठकर सफर कर रहे थे, तो एक साथी का खासा महंगा मोबाइल था वो गाड़ी के डैशबोर्ड पर उसने रखा हुआ था। एक मोटरसाइकिल वाले ने साइड लगाई थोड़ी सी, तो अब साइड पर गाड़ी खड़ी हो गई और उनके साथ टकराव शुरू होने लगा। एक उस तरफ हो गया, दूसरा उस तरफ हो गया। वो जो उस तरफ आ रहा था उसके साथ टकराव चल रहा था, वो दूसरी तरफ वाले ने देखा कि दोनों उस तरफ उलझ गए। उसने हाथ डाला, वो मोबाइल लिया, मोबाइल लेकर वो चलता पड़ा। और वो जो दूसरा जब उसने देखा कि मकसद तो पूरा हो गया है, उसने भी तकरार खत्म किया और वो भी चल बसा। आप गौर करें, वो मोबाइल ले जाने वालों ने तकरार के अंदर उसको उलझा दिया, उनकी तवज्जो फुट उधर करवा दी, इस तरफ कोई खबर ही ना रही उनको और वो मोबाइल ले उड़ा। मगर हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया की जिंदगी धोखे का स्थान है। इस तरह से ये धोखा देती है, ये उलझा देती है, काम उलझा देती है, तो दौलत में उलझा देती है, अच्छा मकान बनाने में, अच्छा स्टेटस कायम करने में, बैंक बैलेंस बनाने में, औलाद का मुस्तकबिल दुनियावी बनाने में, और इसी तरह से और जो दुनिया की रौनकें हैं, यार दोस्तों की जो है ना वो कुछ कमियां हैं, इनके अंदर आदमी को उलझा देती है और आदमी भूल ही जाता है कि मैं दुनिया में आया किस लिए। अक्सर लोगों को ये पता ही नहीं है दुनिया में आए किस लिए, वो यही समझते हैं कि बस दुनिया में आए खाने पीने के लिए, मकान बनाने के लिए, दौलत जोड़ने के लिए, बच्चे पालने के लिए, बस हमारा दुनिया में आने का यही मकसद है। तो मेरे भाई ये मकसद बिल्कुल नहीं है, ये मकसद कतअन नहीं है। बाबा खलाकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, जिन्नों इंस को सिर्फ और सिर्फ इसलिए मैंने पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करें। तो आपका मकसद, मेरा दुनिया में आने का मकसद वो अल्लाह ताला की इबादत है। जैसे ये मोबाइल है ना मेरे सामने लगा हुआ, इसका मकसद क्या है? जिस मकसद के लिए ये इस्तेमाल हो रहा है, कॉल करना और इसी तरह दीगर जो काम ये कर, अगर ये वो काम ना करें जिन कामों के लिए ये बनाया गया है, तो आप इसको जेब में रखेंगे, इसको संभाल के रखेंगे, इसको को अहमियत देंगे,
या उसको किसी रूही पर बैठ देंगे। जब ये काम नहीं देता तो फिर ये एक लोहे का टुकड़ा है, फिर ये सकराइट है, फिर ये रद्दी है, फिर ये कोई चीज नहीं है, फिर आप उसको फेंक देंगे बेदर्दी से। तो हमारा दुनिया में आने का मकसद वो अल्लाह ताला की इबादत है। मैं तो ये कहता हूं अगर अल्लाह ताला ने ये इजाजत ना दी होती कि तुम कुछ वक्त आराम भी कर सकते हो, को खाने पीने का बंदोबस्त करने के लिए, रहने सहने के लवाजमात पूरे करने के लिए कुछ वक्त इस पर भी लगा सकते हो, अगर ये अल्लाह ताला ने हुक्म ना दिया होता तो हम पर हर वक्त अल्लाह के सामने इबादत करते हुए, हर वक्त अल्लाह के सामने हमें इबादत करने का हुक्म होता, हर वक्त इबादत में मसरूफ रहने का हमें हुक्म होता दिया जाता। हमें अल्लाह ताला ने थोड़ा सा ये टाइम दे दिया तो हमने समझ लिया शायद हमारा सारा टाइम इसके लिए हमारी जिंदगी का मकसद ही नहीं। तो इसलिए भाई धोखा न खाना, ये दुनिया की जिंदगी धोखे का सामान है। हिसाब का वक्त बहुत करीब है, उसकी तैयारी हर वक्त करते रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तकुन्ना वलौ बिशिक्क़ तमा, आग से बच जाओ खजूर का एक टुकड़ा, पूरी खजूर नहीं, खजूर का एक टुकड़ा तुम खर्च करके सदका करके आग से बच सको तो आग से बचने की पूरी कोशिश करो। और कामयाबी भी यही है, वरना तो मामला बड़ा खराब है। ये जो मैंने कब्र तक के मामला बयान किए हैं तो आगे कब्र के आगे क्या, कब्र के अंदर जब चले जाएंगे तो फिर क्या होने वाला है, वो आगे का सिलसिला जो है वो बहुत खौफनाक है। कब्र जो है वो तंग कर दी जाती है और पसलियां एक दूसरी में घुस जाती है और इसी तरह से हथौड़ों की बारिश की जाती है और गंदा जिस्म का बदबूदार लिबास पहनाया जाता है, बदबूदार लिबास के साथ इस्तेमाल किया जाता है और फिर इसी तरह से सख्त और शदीद हिसाब किताब और सख्त डांटने वाले खौफनाक किस्म के फरिश्ते वो आला मुनकरों नकीर हिसाब लेते हैं और फिर ये सिलसिला बरज़ख के जहान में चलता रहता है और मरने के बाद फिर कब्रों से जी उठने के बाद फिर हिसाब किताब का आगे तफसीली सिलसिला चलेगा और उसके बाद फरीकुन फिर जन्नत व फरीकुन फिर सईद। तो इसलिए भाइयों मैं बात को ज्यादा तूल नहीं देना चाहता, बात को ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता, तो बस ये नसीहत हर वक्त हमारी आंखों के सामने होनी चाहिए। उद्गुरु अगफिरु ज़िक्रा हादिहिल लज़्ज़ात यानी हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लज़्ज़तों को तोड़ देने वाली को कसरत के साथ याद करते रहो। वो कौन, वो क्या चीज है, वो मौत है। तो मौत को हमेशा याद रखना चाहिए, उसकी हमेशा तैयारी करते रहना चाहिए। जैसे आप कहीं सफर करते हैं तो उसके लिए तैयारी करते हैं, को खाने पीने की चीज साथ लेते हैं, को कपड़े साथ ले लेते हैं, को किराया खर्च साथ लेते हैं, गाड़ी है तो उसका तेल पानी हवा चेक कर लेते हैं और उसकी तैयारी करते हैं, क्योंकि वो एक अहम काम है जो तैयारी का मुतकाजी है। और जो काम भी तैयारी से होता है वो अच्छा होता है, जो काम आप तैयारी से करेंगे उसमें कामयाब होंगे। ये मस्जिद बनाई है हमारे भाई ने, मोहतरम शेख मुफ्ती अबू बकर रहमान हाफिज़ अल्लाह ताला आपको उनसे कबाह को फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए और उनको यहाँ दीन की खिदमत का भरपूर इखलास के साथ ज्यादा से ज्यादा काम करने की तौफीक अता फरमाए। अब ये एक मनसूबे के तहत और एक नक्शे के तहत ये काम हुआ सारा, तो माशाल्लाह कितना अच्छा लगता है, अच्छा हो गया ना। इसी तरह मरना भी एक काम है, मरना भी एक काम है और बहुत अहम काम है जिसके बगैर गुजारा ही नहीं है, हर एक ने मरना है। बहुत झूठे हैं वो लोग जो कहते हैं कि फलाने बुजुर्ग को सिर्फ एक आन के लिए मौत आई, फिर वही दुनियावी जिंदगी
जिंदगी वापस पलट आई उसको मिसले बरज़खी भी नहीं कहना चाहिए। आपने लफ्जों पर गौर किया, एक आन के लिए होता ही फला बुजुर्ग को, फला बड़े को, फला अजमत वाली शख्सियत को एक आन के लिए मौत आई और फिर वही दुनियावी जिंदगी वापस पलट आई, उस दुनियावी जिंदगी को मिसले बरज़खी भी नहीं कहना चाहिए। भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार के दिन इस दुनिया को छोड़ के गए और मंगल का दिन भी और बुध का दिन भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन न किया गया, तो अब एक आन कितनी लंबी होती है? पता नहीं इनकी आन कितनी लंबी होती है, जितना फोटोपास से खरीदने का सफर बनता है शायद इतनी लंबी इनकी आन होती है। नहीं भाई, ये सब गलत बातें हैं। मौत का आना बरहक है, जो फौत हो जाता है वो इस दुनिया में वापस नहीं आता। जो ऐसा कहता है कि वो यही है, दम तकाम पड़े दूर हजरत भी है यहाँ मौजूद, वो सब झूठ बोल रहे हैं और लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं। मौत बरहक है और उसके बाद अभी मुबारक बदसफुन इला यौम युबअथून, क़यामत के दिन तक इस दुनिया की जिंदगी और इससे आगे के जहान के दरमियान पता है हो जाता है। तो इसलिए मौत की हर वक्त तैयारी करते रहना चाहिए, उससे गाफिल नहीं होना चाहिए। और जब तैयारी से मौत के लिए हम तैयारी से उसकी तरफ बढ़ेंगे तो इंशाल्लाह वो बहुत अच्छा रह जाएगा, कामयाबी मिलेगी। जो असल कामयाबी है, जो असल कामयाबी है वो यही है, फ़क़द ज़ुल्फ़ आलिमना व उदखल अल-जन्नत फ़क़द फ़ाज़, जो आग से बच गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब है, उसके अलावा कोई कामयाब नहीं। अगर वो कहे जिसको इख्तदार मिल गया वो कामयाब है, तो फिर इसका मतलब फिरौन कामयाब था? कोई कहे जिसको वज़ारत मिल गई वो कामयाब है, तो फिर क्या हमान कामयाब था? कोई कहे कि जिसको मारो दौलत के वसी खजाने और ज़खायर मिल गए वो कामयाब है, तो क्या कारून कामयाब था? जिसको ये गुमान हो कि उसके साथी, उसकी मजलिस, उसके यारों दोस्तों का जत्था, उसके खानदान के अफराद बड़े मजबूत और ताकतवर हैं उसके इर्द गिर्द, तो ये बड़ी कामयाबी है, तो क्या उबई बिन खलफ जो है और अबू जहल जो थे वो कामयाब थे? नहीं कामयाब थे, वो नाकाम रहे और दुनिया में ही अल्लाह के कहर का निशाना बन गए। इसलिए ये कोई कामयाबी नहीं है, ना कोई सारी दुनिया पता कर ले, सारी दुनिया का मालिक बन जाए, ये कोई कामयाबी नहीं है। कामयाबी है तो आग से बच जाना और जन्नत में चले जाना, बस ये कामयाबी है। अल्लाह ताला हम सब को ये कामयाबी अता फरमाए और इसके लिए तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए और उस दिन की दुश्मनी, नाकामी और अल्लाह की नाराजगी और सजा से करवट करवट महफूज फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलैल मुरसलीन।